हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में फ्रेंड्स बताऊंगा कैसे आप अपने टेक्नो स्मार्टफोन में नो साउंड प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले यहाँ पर आपको सेटिंग्स पे आ जाना है। सेटिंग्स पे आने के बाद यहाँ पर आपको देख सकते हैं, यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे आ जाना है। एंड यहाँ पर आपको अगर नहीं साउंड आ रही है तो इसे फुल वॉल्यूम पे कर लेना है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से आप फुल वॉल्यूम पे कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं, अगर आपका ये फुल वॉल्यूम पे नहीं है, रिंग मोड पे या साइलेंट पे है, यहाँ से आप इसे इनेबल कर सकते हैं। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। सेटिंग्स पे जाना है, देन ऑलवेज यहाँ पर आपको इनेबल कर देना है रिंग पे। देन फ्रेंड्स यहाँ पर आप अपना जो सेटिंग्स है उस पे जाना है, देन ऐप मैनेजमेंट पे जाना है, ऐप लिस्ट पे जाना है, सर्च पे जाना है, एंड यहाँ पर आपको लिखना है गूगल प्ले सर्विसेज। फ्रेंड्स इसको क्लियर कैच कर देना है एंड फ्रेंड्स आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। एंड नहीं होती है तो आप अपना फ़ोन रीस्टार्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।